नमस्कार दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल मेडिकल नॉलेज में स्वागत है। तो दोस्तों आज हम रिव्यू करेंगे पिल कंपनी द्वारा बनाई गई मेडिसिन सूथेक्स प्लस कफ सिरप के बारे में, जो कि दोस्तों आपको कोई दिक्कत हो रही हो, जैसे खांसी प्रॉब्लम हो रही हो और कफ की दिक्कत हो रही हो, उसके लिए दोस्तों बहुत ही बेहतरीन ये सिरप है जिसमें है दोस्तों एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड, गमफेंसन, फेलोरामाइन, हाइड्रोक्लोराइड, डेक्सामेथासोन मिलेट। दोस्तों मेंथोल सिरप है, जैसे आप इसको 2 चम्मच पियोगे तो आपको थोड़ा ठंडा ठंडा लगेगा। मेंथोल की इसमें फीलिंग आई है आपको। दोस्तों इसका जो MRP है 58 रुपीज़ MRP है। आप इसको किसी मेडिकल स्टोर से बड़ी आसानी से खरीद सकते हो, पर अब दोस्तों आपने याद रखना है कि डॉक्टर की सलाह से इसको लें तो बहुत ही बढ़िया होगा, क्योंकि दोस्तों बिना डॉक्टर की सलाह से लेना इसको हानिकारक भी हो सकता है। दोस्तों इसका कंपोजिशन बता देता हूँ मैं आपको। हाइड्रोक्लोराइड एम्ब्रोक्सल है दोस्तों में 15 mg, प्रोफेंशन है दोस्तों 50 mg, और फेलोरामाइन हाइड्रोक्लोराइड है तो 5 mg। मिलेट मेंथोल जो इसकी मात्रा है दोस्तों मेंथोल की जो 1 mg है, और हाइड्रोडेक्सामेथासोन मिलेट है दोस्तों 2 mg। दोस्तों बहुत ही बढ़िया रिजल्ट हैं इसके। 58 MRP है, किसी मेडिकल स्टोर से आपको मिल भी जाएगा। और जो दोस्तों ये मेडिसिन है बिना डॉक्टर की सलाह से ना लें इसको, डॉक्टर की सलाह से इसको लें। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, और भाई के चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पर डेली 2 से 3 वीडियो डेली अपलोड होती है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। धन्यवाद दोस्तों।